तो वापस से एक बार वेलकम बैक हो गया है तुम्हारे एकदम ब्रांड न्यू वीडियो के अंदर। तो आज हम दोबारा से खेलने वाले हैं गेम जिसका नाम मैं नहीं बताऊंगा, आप कमेंट में बताना इस गेम का नाम क्या है। अगर आपने खेला है तो यस लिख देना, नहीं खेला तो नो लिख देना। तो वेलकम बैक एक और न्यू ब्रांड वीडियो में। तो आज से हम ये सीरीज शुरू कर रहे हैं कार रिपेयर गेम की। तो अभी हमारे पास आई है एक गाड़ी, कार टाइप कुछ, और ये हमें मस्टैंग लग रही है। यस, ये मस्टैंग है और इसकी हालत देख सकते हैं गाइस आप अभी क्या हालत है, और इसकी हम क्या हालत अपनी इसकी कंडीशन क्या करने वाले हैं। GT 2015। यस गाइस, ये मस्टैंग है। आई थिंक ये शेल्बी किट में है, नहीं शेल्बी किट में नहीं है गाइस, ये 2015 मॉडल है ये। लेट्स गो, आ चुका है अभी हमारी गैराज पे। अभी आप इसकी कंडीशन देख सकते हैं गाड़ी की। चलो भाई, इसको रिपेयर करने में थोड़ी भी देरी नहीं करते। लेट्स गो, पहले इसको हम धो लेते हैं गाड़ी को अच्छे से। वॉश कर लिए गाइस अभी हमने गाड़ी, देख सकते हैं पूरे शीशा ही टूट गया। चलो लेट्स गो, अभी आप हालत देख सकते हैं इसकी। और इसमें हमें गेम ये वाले गेम खेल के इसमें क्या कहते हैं, पैसे जमा करने पड़ते हैं और फिर हमें उस गाड़ी को रिपेयर करना पड़ता है। इसमें हमें कुछ आइटम ढूंढने पड़ते हैं, जैसे सामान पड़ा है इसमें हमको आइटम ढूंढने पड़ते हैं। और अभी तो हमें कुछ आइटम मिला नहीं है इसमें। हमें ढूंढना है एक तो टेप और एक नाइफ। हाँ, 8 नाइफ और 6 टेप ढूंढनी है हमें। लेट्स गो, 7 6 मिल चुके हैं, 5 4 तो मिल चुके हैं हमें नाइफ। ये बैग वैग क्या इकट्ठे कर रहा हूँ मैं गाइस। आई होप आपको वीडियो पसंद आ रही हो गाइस। चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक कर देना। टारगेट लगा रहा हूँ 50 लाइक का, जल्दी से कंप्लीट करा दो। अभी तो हमको सामान मिल नहीं रहा गाइस कुछ भी, पता नहीं कब तक मिलेगा। हवा चला दी है मैंने यहाँ पे, मतलब एग्जॉस्ट फैन चला दिया हमने यहाँ पे, ताकि कुछ सामान हमें दिख जाए। लेट्स गो, टिश्यू हम उठा रहे हैं फालतू में हमें। चलो टेप हो गई, 3 रह रही है बस टेप हमारे पास, और चाकू रह रहे हैं हमारे पास। 7 चाकू रह रहे हैं गाइस अभी हमारे पास। अभी यार कुछ नहीं मिल रहा। टेप हो गई, चलो गाइस पूरी कंप्लीट। अरे कुछ बिठाए जा रहा हूँ मैं, रुको गाइस। नाइफ देखते हैं गाइस, बस हमारा 7 नाइफ रह रहे हैं गाइस अभी, मिल नहीं रहे। अरे ये 2 तो हो गए, ये पता नहीं कहाँ यार छुपा रहता है, दिख जा यार। यार ये मैं क्यों उठाए जा रहा हूँ फालतू की चीज़ है। कहाँ है भाई, दिख रहा है क्या? एक भी नहीं दिख रहा यार नाइफ। मिला। लेट्स गो गाइस, सारे हो चुके हैं हमारे नाइफ कंप्लीट। हमको इसमें मिले हैं 200 कॉइन, 200 कॉइन तो मिल चुके हैं हमें। लेट्स गो, अभी हम थोड़ी सी मस्टैंग की हालत ठीक करेंगे अपनी। लेट्स, एक और गेम चल चुका है भाई इसमें कॉन्सेप्ट है हमारा कुछ, कि अपने पैसे कमाने के लिए हमको इसमें ये करनी पड़ती है चीज़ें। अभी हमको कुछ ट्री, अलॉय और नोस ढूंढना है इसमें। ट्री तो हमारे मिल चुके हैं थोड़े बहुत, अलॉय भी मिल चुके हैं, नोस नहीं मिला अभी तक, और बहुत सारे पड़े हैं नोस तो इसमें। ट्री कंप्लीट हो चुके हैं, 3 ट्री रह रहे हैं बस। हमने चेयर भी कंप्लीट कर दिया है, वो चेयर गलती से उठ गई थी, उसको ख़त्म भी करना पड़ेगा ना, इसलिए थोड़ा सा फैन चला देते हैं यहाँ पे। मुझे कुछ सामान दिख नहीं पा रहा, इसको पूरा करते हैं। चलो नोस उठा लेता हूँ सारे जितने भी हैं। एक रह गया, एक कहाँ है? अच्छा ये मिल गया। अब बस 3 ट्री और 6 अलॉय रह रहे हैं हमारे, इसको भी जल्दी से कंप्लीट करते हैं। अरे यार ये मैं क्या कटाए जा रहा हूँ भाई, अलॉय दिख ही नहीं रहे। मिल गए 3, तो 2 रह रहे हैं बस अभी। एक पता नहीं कहाँ है, 2 कहाँ है गाइस? कुछ नहीं, ट्री कंप्लीट कर लूँ पहले, जो मिलेगा गाइस वही उठा लेंगे अब। एक रेंच उठा लिया हमने, और एक ये रहा लो, ये रहा भाई। उठ जा भाई, उठ जा। मिल गया, उठा ही नहीं जा रहा था। बस एक अलॉय और एक हमारी ट्री रह गया है,
कुछ सामान आगे देख लेता हूँ जो फालतू का है। वो मिल जाए यार, अब सामान खत्म होने वाला है। कहाँ है, क्या हटाऊँ? चुंबक मतलब मैंने मैग्नेट यूज कर दिया मैंने, चुंबक कह रहा था, चुंबक। ये बम्पर और कुछ। लेट्स गो गाइस, टास्क कंप्लीट हो चुका है। अभी हम थोड़ी सी अपनी मस्टैंग को ठीक करेंगे। देख सकते हैं भाई, लुक तो प्यारी होगी अब इसकी। कोई नहीं, इकट्ठे कर लेता हूँ पहले गाइस। अबे यार कितना हार्ड लेवल है गाइस सबके। कोई नहीं, चलो गाइस इसको भी कंप्लीट करेंगे। जब सारे ही कर लिए तो इसको भी कर ही लेंगे कंप्लीट। वीडियो पसंद आ रही है तो गाइस प्लीज़ लाइक कर देना। 50 लाइक गेम लगाया बस, थोड़ा सा ही है भाई। कुछ बिठाया जा रहा हूँ मैं इसमें। ले भाई, आउट ऑफ स्पेस 900 एमरल्ड मांग रहा है, देख लो भाई। चलो कोई नहीं, दे देते हैं फूक का पैसा तो। वो फेंक दे जो मेरे काम के थे यार। छी भाई, कोई नहीं भाई। और चैनल पे नहीं हो तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अभी हम भाई सोप देखो कितने थे, 18 सोप जमा करने हैं भाई। धड़ा करे जा रहा हूँ मैं तो। टिश्यू पेपर है और अपने सोप बस रह गया 3। अपने टिश्यू पूरे कर लेते हैं जो पड़े हैं अपने यहाँ पे। और कहाँ है? सोप मिल गया एक, और टिश्यू मिल गया, एक और मिल गया। बस 3 ये रह गए, 2 ये रह गए। जल्दी से ढूंढते हैं। ये कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है? अरे हट जा यार भाई, कहाँ पे है ये सारी चीज़ें? कुछ नहीं मिल रहा। टिश्यू मिल गया गाइस, बस एक टिश्यू रह गया, एक सोप रह गया है। और कहाँ है भाई? एक हैट मिल चुकी है, एक टिश्यू और सोप ही नहीं मिल रहा गाइस। बस टाइम तो बहुत कम है यार, जल्दी मिल जा। टिश्यू कहाँ है भाई? बेंच उठा लिया हमने, ना सोप मिल रहा ना टिश्यू मिल रहा। चलो भाई हो गया, सोप कंप्लीट हो गया भाई, टिश्यू में। चलो भाई कंप्लीट हो गया लेवल। हमने टिश्यू भी ढूंढ लिया, सोप भी ढूंढ लिया। लेट्स गो, आते हैं अपनी मस्टैंग के ऊपर, ध्यान देते हैं थोड़ा सा। भाई साहब इसके टूटे हुए कांच ठीक करने हैं अब हमको। ये देख सकते हैं, तोड़ दिए कांच, लगा दिए नहीं। लेट्स गो भाई, क्या प्यारी लुक आ रही है। आई थिंक अब हमको स्टेयरिंग अपग्रेड करना है। हाँ नहीं, डैशबोर्ड अपग्रेड करा है हमने अभी। डैशबोर्ड अपग्रेड कर दिया है। अब सीट पे कलर, सीट का कलर अपनी क्या करेंगे हम, कलर देखना है। रेड कर दो? नहीं, रेड अच्छी नहीं लग रही यार। इसको कर देते हैं ब्लैक, नहीं ग्रे। हाँ ग्रे अच्छी लग रही है गाइस, ग्रे अच्छी लग रही है। ग्रे कर देते हैं इसको। और स्टेयरिंग भी लगा देता है अपना। स्टेयरिंग कौन सा लगाए? ये जीटी का ओरिजिनल, ये अच्छा नहीं लग रहा। जीटी का ओरिजिनल लगाते हैं गाइस। हाँ ये अच्छा लग रहा है, जीटी का ओरिजिनल। व्हील लगा दिया हमने, और इस पे अब कलर करना है डैशबोर्ड पे। डैशबोर्ड पे कलर कर रहे हैं अभी हम। ये देखो भाई क्या मस्त लुक आई। अभी तो पैसे खत्म हो चुके हैं। अभी हमारी मस्टैंग की आप कंडीशन देख सकते हो, हमने कितनी मस्त कर दी है भाई साहब। क्या प्यारी लग रही है भाई, क्या प्यारी लुक आ रही है गाइस। टायर वायर सब भाई। आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, चैनल भी सब्सक्राइब मिल देना। मिलता है आपको नेक्स्ट